Hello students, before starting the next video of chapter number 1 of statistics, we are going to give you a recap first of all, jo humne pichli class mein padha tha. So we had done some specific things in our previous class. The very important thing, ek recap hai, jaldi se bata rahe the. Gottfried Eichenwald is known as the father of statistics. He used this term, statistics, for the first time in 1749. Then Adam Smith is known as the father of modern economics. Adam Smith ko hum father of modern economics kehte hain. Ye book likhi thi unhone in the year 1776. Char alag alag tarike se hum economics ko define kar sakte hain: wealth, welfare, scarcity, growth. Jin jin economists ne ye concept diya tha, naam already niche hain, aap log dekh lijiye. Recap hai to itni sari cheeze detail mein nahi bata paunga. Ye definition humne padhi thi. That economics is a science of human behavior in which limited resources are allocated in such a manner ki consumer ko maximum satisfaction mile, producer ko maximum profits mile, society ka maximum welfare ho sake. Lionel Robbins ki definition hai jo aaj ke time mein bahut zyada relevant hai ki hamare paas jo human wants hain wo unlimited hain, resources jo hain wo limited hain aur unke alternative uses possible, yani ki एक ही चीज के अलग अलग यूजेस जो है वो पॉसिबल हो सकते हैं अलग अलग तरीके से. ये कुछ बेसिक डेफिनेशंस हमने की थी. कंज्यूमर कौन होता है? द वन हु कंज्यूम्स द गुड्स एंड सर्विसेज फॉर द सेटिस्फेक्शन ऑफ डायरेक्ट वांट्स. कंजम्पशन क्या होता है? ये एक प्रोसेस होता है जिसमें गुड्स एंड सर्विसेज को कंज्यूम किया जाता है टू सेटिस्फाई द डायरेक्ट वांट्स ऑफ अ कंज्यूमर. हु इज प्रोड्यूसर? Producer is the one who produces goods and services for the generation, for the sake of generating income या फिर profit. Production क्या होता है? Production एक process होता है जिसमें raw material को convert किया जाता है useful things में, ठीक वैसे ही जैसे आपकी मम्मी wheat flour को convert कर देती है चपाती में और utility उसकी increase हो जाती है. Saving क्या होती है? It is that part of income which is not consumed. Consumed नहीं किया जाता, that is what we call savings. Investment क्या होता है? Already highlight कर दिया है. Expenditure by the producer which help him to generate income. Production capacity बढ़ाता है basically, जैसे आपने plant purchase कर लिया, machine, raw material, इस तरीके की चीजें जब आपने purchase कर ली. What do you mean by economic problem? Economic problem is a problem of choice. क्यों होती है ये create? क्योंकि resources limited हैं और wants जो हैं हमारे unlimited हैं और उनके alternative uses possible हैं. Robbins कहते हैं कि अगर scarcity नहीं होती तो problem of choice भी नहीं होती, यानी कि सारे के सारे goods and services अगर abundant quantity में available होते तो ये problem भी नहीं होती. Economic activities, वो activities जो profit generate करने के लिए की जाती हैं, बता चुका हूं मैं आपको. Non-economic activities which are not undertaken for the sake of generating profits, जो profit generate करने के लिए नहीं की जाती. तो ये सारी चीजें हैं जो हमने पिछले क्लास में डिस्कस की थी, आज हम रिज्यूम कर रहे हैं इससे आगे. All of you. So all of you, as you all know, कि मैं आपको पहले से बता चुका हूं that what are the economic activities. Economic activities वो होती हैं जो profit के लिए की जाती हैं. Non-economic activity की अगर मैं बात करूं तो जो विच आर नॉट मेंट फॉर प्रॉफिट बेसिकली, सो नॉट फॉर प्रॉफिट, जो प्रॉफिट के लिए नहीं की जाती. अब यहां पर एक एक चीजों की बात बता देते हैं हम आपको. सेलिंग ऑफ न्यूज़पेपर, ऑब्वियसली आपने पैसे दिए तो ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है. ई स्टैंड्स फॉर इकोनॉमिक, ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है. बैगिंग, अब बैगिंग में देखिए आपने, आप ट्रेवल कर रहे हैं मम्मी पापा के साथ, आपने सामने वाले जो बैगर है उसको आपने 10 रुपए का नोट दे दिया लेकिन बैगर ने कुछ भी नहीं दिया. जैसे यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर ड्यूअल ट्रांजेक्शन है, आपने रुपीज यानी मनी दिया और आपको न्यूज़पेपर मिला. ये कंसिडर कर लीजिए न्यूज़पेपर है, मेरी ड्राइंग बहुत खराब है, तो ये ड्यूअल वे ट्रांजेक्शन है. जबकि बैगिंग में आप क्या कर रहे हैं कि एक तरफ बैगर है और एक तरफ आप हैं, यानी कि इंडिविजुअल है, तो इंडिविजुअल की तरफ से बैगर की तरफ फ्लो हो रहा है. बैगर बदले में कुछ भी नहीं दे रहा. अगर आप कहेंगे कि दुआएं दे रहा है तो दुआओं का इकोनॉमिक्स में कोई रेलेवेंस नहीं है. वी ओनली कंसिडर मॉनेटरी ट्रांजेक्शंस. यूज ऑफ टॉयलेट लोकेटेड एट बस स्टैंड, अगर आप इसके लिए कुछ भी पे नहीं कर रहे हैं तो ये नॉन इकोनॉमिक है. आप यूज करते हैं टॉयलेट्स मॉल में, ट्रेन में, रेलवे स्टेशन पर, एयरपोर्ट पर, वहां पर कुछ भी चार्ज नहीं होता है. लेकिन अगर आप मेट्रो पर, अगर मैं यहां पर लिखूं स्पेसिफिकली मेट्रो,
तो आप लोगों को ये लिखना है कि ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है, अदरवाइज यहां पर इसका आंसर होगा नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। यूज ऑफ टैप वाटर, मैं आपके घर के सप्लाई की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं टैप वाटर जो ओपनली लगा होता है इन पब्लिक बेसिकली। यहां पर थोड़ा सा और भी स्पेसिफिक कर देते हैं इसको ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो। तो ये नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी एनई। सेलिंग ऑफ वाटर बॉटल्स की अगर हम बात करें तो वाटर बॉटल सेल हो रही है, तो मतलब आप पैसे दे रहे हैं, ये दे दिए इस तरफ से और दूसरी तरफ से आपको वाटर बॉटल मिल रही है, तो ये इस तरीके से आप ये वाटर बॉटल बना दिए, तो ये ड्यूअल ट्रांजेक्शन है, तो ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है। अ पर्सन पर्सन वर्किंग इन इंक्वायरी ऑफिस, ये आपकी इकोनॉमिक ट्रांजेक्शन है, इकोनॉमिक एक्टिविटी है, इकोनॉमिक एक्टिविटी है क्योंकि पर्सन काम कर रहा है, फ्री में काम नहीं कर रहा, काम करने के लिए पैसे मिल रहे हैं उसे, तो इकोनॉमिक एक्टिविटी है। ऑफिस क्लर्क ऑब्वियसली इकोनॉमिक एक्टिविटी है, ऑफिस क्लर्क फ्री में काम नहीं करता, ऑफिस में जाके काम कर रहे तो डेफिनेटली ही इज अर्निंग समथिंग। नेक्स्ट पॉइंट इज टेकिंग टी एट टी स्टॉल, फ्री में नहीं देंगे, पहले आपने पैसे दिए और पैसे के बदले आपको जो है वो टी मिली, उसके बदले में आपको टी मिली, तो ये ऑब्वियसली इकोनॉमिक एक्टिविटी है। कॉबलर सिटिंग ऑन रोड साइड, बैठा हुआ है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। अगर कुछ काम कर रहा है, प्रोडक्टिव चीज कर रहा है, देन डेफिनेटली वो इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी। बुक सेलर, बुक सेल, या यहाँ पे मुझे और भी स्पेसिफिक होना चाहिए, बुक सेलर सेलिंग बुक्स इकोनॉमिक एक्टिविटी। फ्रूट सेलर सेलिंग फ्रूट्स इकोनॉमिक एक्टिविटी। यूज ऑफ पब्लिक टॉयलेट, एज आई सेड कि ये नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी की कैटेगरी में आएगा, लेकिन अगर यहाँ पर मैं कहीं पे वर्ड यूज कर लेता हूँ मेट्रो वगैरह, तो आप इसको इकोनॉमिक एक्टिविटी की कैटेगरी में डाल सकते हैं, क्योंकि मेट्रो वगैरह पर अगर आप वॉशरूम वगैरह यूज करते हैं, टॉयलेट्स वगैरह यूज करते हैं, तो दैट इज पेड। तो यू कैन बी स्पेसिफिक समवेयर वेन एवर यू विल हैव सच काइंड ऑफ डाउट्स। सो दिस इज ऑल अबाउट आवर टुडेज क्लास। In today's video, we have discussed economic activities and non-economic activities and their classification. In the next video, we'll be talking about some more things, some other things, like the three components, distinct component of economics. So, uske liye you need to subscribe our channel and do like and share the video with your friends if you found it interesting. So, milte hain aapse next video mein. Till then, take care and goodbye all of you.